जी हो गया। मैं भी स्कूल पे हूँ, आधा घंटे में चलूँगा। वो भैया आए अभी शामली से, बस उनसे मिलने जा रहा हूँ। कौन? अच्छा जी, माशाल्लाह। गुलाब जामुन पैकेट दे दी, बहुत खूबसूरत। नहीं झूठ बोल रहा हूँ मैं। अच्छा, आपको पापा ने बताया होगा ना, शोरूम से ली। ऑफिस से। और क्या, अब देंगे, अभी तो आए हो। अच्छा, थैंक यू। अच्छा जी, ठीक है, थैंक यू। खुदा हाफिज़। अरे मुझे तो जी सर जी, ये है बिल्डिंग हमारे स्कूल की। ये है रूम, 6 रूम्स, कॉरिडोर। ये है सर स्टाफ रूम, और सर ये है प्रिंसिपल रूम, और सर ये है गार्ड रूम। यहाँ से एंट्री है, ये प्रिंसिपल रूम है। फिर यहाँ से ये सामने जो दिखाई दे रहा है पूरी स्कूल ग्राउंड है, ये कॉरिडोर है। ये हमारे पापा जी। क्या दिखा रहे थे जी आप? उठाते ही नहीं होता। कौन? राशिद। मैं ये बता रहा था, देखो ये है वो हमारे गोल पिलर के निशान, ये इंटर रखे हैं। अच्छा जी, हाँ जी, ये ईंट रखे हैं ना, हाँ जी, ये गोल पिलर के निशान। अच्छा जी। और जितनी रेशो में वो गेट घूम रहा, इसी रेशो में ये गोलाई आवेगी। हमारा जो गेट घूम रहा नहीं, वो लोहे अच्छा वाला, जी, इतनी रेशो में घूमेगा ये। अच्छा। और बस ऊपर इसी की लेवल में पहुँच जाएगा नहीं, और ऊपर फिर इसका जो लिंटर आएगा वो न्यू जी, निकल के, और फिर वो न्यू ऐसे हो जाए जैसे हमारा घर का हो रहा है, हो रहा कपड़े। आगे। हाँ, तो ये इस तरह से हो जाती है। ये बजट बहुत सारा बता दिया, लेकिन जी, बजट बहुत सारा बता दिया आपने तो। हाँ मैं तो सोच रहा था, मैंने मेरा एकदम एकदम से फिक्र हो गया। फिक्र होगी तो पूरी भी होगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह पूरा तो होगा ही। ऐसा मसला तो है नहीं। बन भी तो कुछ और ही रहा, बन के भी तो कुछ और ही आवेगा माशाल्लाह। यो ये है सर जी हमारे प्रपोज ग्राउंड एंड नेक्स्ट फेज़ की बिल्डिंग के लिए जगह, तकरीबन 6 बीघे, 6 साढ़े 6 बीघे, और आगे की 2 बीघे मिला दें तो 8.5 बीघे। ठीक है सर। मेन एंट्रेंस यहाँ से भी हो सकता है, इधर से वाली रोड से, और मेन एंट्रेंस यहाँ से। ऑलमोस्ट कंप्लीट, लेंटर्स रिमेनिंग, भरा हो गया है। ये यहाँ से, जी यहाँ से हमारी जो डॉल है, जी ये पूरे 10 गट्ठे की है। जी ये वाली डॉल जी, यहाँ से,
और 10 गट्ठे हमारे अब तक पूरे हो रहे हैं। कहाँ पे? जहाँ हमारा वो है, कमरा? कमरे की दीवार है। इधर? हाँ, दीवार से मिल अच्छा के। अच्छा। और 12 गट्ठे ये उधर है। तो ये वहाँ से और वहाँ तक 22 गट्ठे हो गए। ये सारे पेड़ हमारे हैं हिमाचल में। अच्छा, सारे हमारे ही हैं। नहीं, समझे नहीं बात। मतलब वहाँ तक हमारे गट्ठे हो गए। तो ये तो 22 गट्ठे है। और वो सिरा जो है वहाँ से वहाँ तक 31 गट्ठे है, तो 9, वो भी 22 गट्ठे है। 9 गट्ठे हमारी ज़मीन के पास है। वो भी 22 इकट्ठे हैं। हाँ, वो भी 22 है, ये भी 22 है, और इसके 22 वहाँ पूरे हो रहे। मैं गट्ठे ले आया वहाँ से, गवर्नमेंट से निकलवा के अपनी। और पटवारी और वो मैं दिखा दी थी पैमाइश की, वो पैमाइश करने जाएंगे, अपना पैमाइश कर देंगे, निशान कहाँ लगाऊँ वहाँ।